दोस्तों हमारे पास एक मोबाइल आया हुआ है चाइना का कीपैड मोबाइल आपके सामने दिखाई दे रहा होगा आपको G5 का मोबाइल है। इसमें मसला ये है कि ये किसी को भी फ़ोन करते हैं तो अगले आदमी को शोर सुनाई देता है, जैसे कोई रक्षा की आवाज़ आ रही हो ऐसे बहुत शोर सुनाई देता है। तो इसका हल ये है कि सबसे पहले तो हमें बोर्ड खोल लेना है। जैसे मैंने आपके सामने बोर्ड खोला हुआ है, इसका माइक चेंज करना है। सबसे पहले आप माइक चेंज करें इसका, और ये देखिए मैंने इसका माइक चेंज कर लिया है। ये देखिए माइक आपने चेंज कर लेना है। उसके बाद आपने एक ब्रश लेना है, पेट्रोल या थिनर से इसको अच्छी तरीके से साफ़ करना है ना। सबसे ज़्यादा जो आपको ये हैंड फ्री का जो जैक नज़र आ रहा है अच्छी तरीके से साफ़ करना है। और उसके बाद ये एक पॉइंट, ये सामने के जो आपको पॉइंट दिखाई दे रहे हैं ना हैंड फ्री पिन के, इनको अच्छी तरीके से सोल्ड करना है इन दोनों को। ये जो दो पिन हैं हैंड फ्री के, असल में आपको पता ही होगा कि हैंड फ्री में जो हम लोग हैंड फ्री लगाते हैं हैंड फ्री जैक में, तो ये जो दो पॉइंट होते हैं ये ही माइक का काम करते हैं। हैंड फ्री की जो माइक होती है उसका यही दोनों पॉइंट ही काम करते हैं। और उसके बाद आपने जब इसको थिनर से अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है, और इस जैक को फिर आपने इसको रीसोल्ड करना है। हैंड फ्री जैक के जितने भी पॉइंट आपको नज़र आए उसको अच्छी तरीके से आपने सोल्ड करना है। ये आपको दो पॉइंट दिखाई दे रहे होंगे, ये वाले की मैं बात कर रहा था आपको, और एक इस वाले की मैं बात कर रहा था आपको। ये देखें, इनको अच्छी तरीके आपने सोल्ड करना है अच्छी तरीके से। और इसका जो रजिस्टर है कभी कभी ये भी शॉर्ट होता है, इसको भी आपने चेक कर लेना है। ये आप देख रहे हैं, अच्छी तरीके से इसको क्लीन करना है, बिल्कुल साफ़ कर लेना है। कोई जगह भी ऐसी ना रहे जहाँ पर आपका थिनर या पेट्रोल से आपने साफ़ ना किया हो। जैक को उसका नाम क्या है कि ये जो हैंड फ्री जैक है इसको अच्छी तरीके से साफ़ करना है, कोई जगह भी इसकी रह ना पाए। तो जैसे ही आप ये करेंगे आपका इंशाल्लाह ये मसला हल हो जाएगा।